हेलो एवरीवन, हेलो, हाउ यू ऑल आर डूइंग। हेलो हेलो, सो आई हैव गॉट अ फ्यू रिस्पॉन्सेस। यस, सो आई थिंक वी कैन स्टार्ट नाउ। वी कैन प्रोसीड विद आवर सेशन। सो हेलो, आई वेलकम यू ऑल टू द इंट्रोडक्टरी सेशन ऑफ दिस फ्लटर फेस्टिवल। I am Daniel Dolare. I am Design Executive at LGDC IKTC, and I am also the facilitator for this Flutter Festival. So today in this session, I will be giving all the insight about the Flutter Festival, and you will get to know all the details about this event. So I know that you all must be pretty excited about this event. So to keep up the excitement, let's start our session with a game. So let's just proceed. So this game is like very easy. I will show you a picture into the slide. You just have to guess which app or like which company or which brand it is. So this will be like a pretty beginner, pretty easy level game. You don't have to worry that you don't have to go to Google and search about it. You can just guess the application or the company. So just keep your fingers ready to type the answer. So I think we should start. So I will show you the first picture. First image, you just have to guess which company, which app, or which brand is that. So here comes the first. I think you can see it into the slide. So can you guess? Oh, yeah. So all guys are like pretty fast. So this is the Toyota. So it is a car company. Yeah, everyone have guessed it right. So second image is this. So this must be like pretty difficult for someone. So don't just go to Google. Oh man. Oh, you all guys are pretty smart. Dream 11, Dream 111. Yeah, it's Dream 11. These are fantasy sports app, Dream 11. And next is like very easy. You can just guess what it is. Yeah, BMW. Yes, it's like pretty easy. It is a car company, BMW. Next, we are moving on to the second set of images. So here is the first one. Let's see who will Google Pay. guess first. Google Pay. Oh yeah, you all guys are very smart. I think Before it was test. and I underestimated you all. So this is the next image. Kotak. Kotak. Yeah, Kotak Mahindra Bank. Wow, like you all guys are very smart. This is a Kotak Mahindra Bank. Kotak, someone said Kotak. Okay, in this we'll guess Ubuntu. two. Ubuntu OS. Ubuntu OS. Oh, was my slide leaked or what? I think my slide got leaked. Why you all guys are answering each and every question? No. No, no. Okay, hang on. So like, I think you all guys have like very good potential. You all are very smart and you know what it is going around in the world. Okay. So now you might be wondering why I just selected some random companies' logos and put them in my slide. Well, that's the topic is the Flutter Festival or the Flutter event. So can anyone guess like what is the common thing between all these giant companies? So I want you all guess what will be the one common thing. Let's see who will be the first to guess. All have a Flutter, using Flutter for their apps, maybe. UI, app. Yes, so like you all guys are like pretty smart. You have guessed it right. These all companies, these giant companies, are using Flutter for making their technology, for making their app. So let's just see, like some of you don't know what Flutter is. So let me give you a definition of Flutter is. Like if I have been at your place, I would just open a new tab and search Google what Flutter is. And I would have reached the first definition of the Wikipedia. And Wikipedia says that Flutter is an open source UI software development kit created by Google. So it's just one line of sentence, but it is like very complicated. You can't understand. Like at first, I also didn't understand this. So let me explain it thoroughly. So like Flutter is a Google's portable UI toolkit. So it is a tool. This is a tool. It is made to use UI for building beautiful multi-platform application. So Flutter is a tool which is used to build application. And these applications have properties like portable, they are beautiful, and they are multi-platform. So you might be understanding what beautiful is.
And some of you might get what multi-platform is, and some of you would be confused. Okay, what could be multi-platform? कौन सा शब्द है? And portable is like, portable can have different meaning, but I will make sure that you will understand it by the further slide, what portable, what beautiful, what multi-platform is. So let's just proceed what the definition of Flutter and what Flutter is completely. So like this is a picture I have extracted from an advertisement. So can you just say which advertisement was this? Just that. Can anyone guess? Just die. Yeah, just that. So just do die. You know what was this ad about? Do you know what was this ad about? And someone say, and someone guess it. Someone said booking. It was used for multi-services. Yeah. We have started the recording at the back end side. So as you all guessed, that this is the advertisement of the Just Dial app. So those of you who don't know, like those of you who live under a rock away from the internet or TV, so here Amitabh Bachchan like just deletes all the like shopping apps, entertainment apps or travel apps from his phone and install only one app, which is Just Dial. So this just said that you don't need all of these apps. You don't need to have all of these apps. All of these work performed by these many apps, like a list of 10 apps, can be just performed by one single app, which is Just Dial. So it is like Just Dial is all in one package. And similarly, Flutter is like one of those all in one packages. So let me give you like another example. Let's say you have like a multi-million billion dollar idea, like next to Google idea. So for that idea, you have to like create an iOS app, an Android app, and a web app. So what technologies like would you use to like build a web app, build a website? So what are the technologies? Like we have HTML, we have CSS, we have JavaScript. So to build a website, you use like these three technologies. Now you have built a website. Now you want to proceed building the Android app. So what are the technologies you use for building Android apps? You will go into Android SDK, you will go into Android Studio and build, and you will use the programming language like Java or Kotlin. So in the web end, you use HTML, CSS, JavaScript, these three languages. And when you move to the Android development, you would have to use like Java or Kotlin. You have to learn something different. And again, you also want to build the iOS app for your idea, for your product. Yeah, so for iOS, you would have to use like Swift or Objective-C. So as you can see that to build your one app, to build one app for your one idea, you have to do like three different work. You have to first build a website, you have to then build Android app, you have to build iOS app. And like you can build this, but for building this, you have to learn like 10 different technologies. One is the HTML, CSS, one is Java or Kotlin, one is Objective-C or like Swift. And also these technologies, like they use very different architectures. To develop app, they use like a very different architectures. Yes, you have to like learn a lot of language, and you would be like at the end you will be very confused. Okay, so is this a syntax of Java, syntax of Kotlin, syntax of C, or like I'm using HTML in the Java? So like at the end you will be like pretty confused. So it's like main agar tumko bola ki tumhara left kaan cover karo, so tum kaise karoge? Ek aisa karoge ya to fir ek aisa karoge? So ye approach mein na tumhare ko bas ek hi app banana hai, लेकिन तुम ना उसको ऐसा एक ही काम करना है, एक ऐप बनाना है, लेकिन तुम उसको ना ऐसा ऐसा कर दो जबकि तुमको उसको ऐसा करना चाहिए था. सो व्हाई दिस हैपन? लाइक बिकॉज लाइक यू हैव मल्टीपल प्लेटफॉर्म, लाइक देर आर मल्टीपल मेजोरिटी ऑफ प्लेटफॉर्म विच एवरीवन इज यूजिंग अराउंड द वर्ल्ड. लाइक यू हैव एंड्रॉयड, यू हैव iOS, यू हैव वेबसाइट्स, एंड यू हैव मैक, यू हैव विंडोज. सो लाइक हर प्लेटफॉर्म के लिए आपको हर एक अलग टेक्नोलॉजी, हर एक अलग लैंग्वेज पढ़नी पड़ती है. सो इसी को ओवरकम करने के लिए ना एक एक किसी बंदे के दिमाग में आइडिया है कि व्हाट इफ वी ओनली हैड लाइक अ सिंगल कोड बेस, मतलब कि अलग अलग टेक्नोलॉजी नहीं, भाई एक ही टेक्नोलॉजी चाहिए जिससे सब काम हो जाए. सो इसी तरीके से ना फ्लटर आया. तो फ्लटर ओवरकम्स दिस विद लाइक फ्लटर हैव मल्टी प्लेटफॉर्म सपोर्ट. मल्टी प्लेटफॉर्म का मतलब है कि आप ना एक ऐप बनाएंगे, वो ऐप ना मल्टी प्लेटफॉर्म पर चलेगा, वो iOS पे भी चलेगा, वो एंड्रॉयड पे भी चलेगा, वेब पे भी चलेगा, विंडोज पे भी चलेगा, मैक पे भी चलेगा, लिनक्स पे भी चलेगा, एम्बेडेड पे भी चलेगा. लाइक इट कवर्स लाइक मेजोरिटी ऑफ प्लेटफॉर्म, जितने प्लेटफॉर्म हम वर्ल्ड में यूज कर रहे हैं, लाइक
be or be platform I like. You have Futures या OS, you have Chrome OS, yeah. तो वैसा ही एक तीर से लाइक बहुत सारे निशान है, लाइक एक तीर से दो नहीं, एक तीर से मल्टीपल निशान है. दिस इज अवर लाइक मल्टी प्लेटफॉर्म इज. और इसी के साथ साथ ये ना मल्टी प्लेटफॉर्म एक सिंगल कोड बेस, मतलब आपको ना बस एक ही बार कोड करना है, वो एक ही कोड को आप ना अलग अलग प्लेटफॉर्म, लाइक एंड्रॉइड में APK फाइल होती है तो आप कोड को APK फाइल जनरेट करोगे, विंडोज में .exe होती है तो विंडोज के लिए .exe जनरेट करोगे. आपका बस ये काम एक एक बस एक एक बटन क्लिक करना है. विंडोज के लिए बनाना है तो आपने क्लिक किया, सिलेक्ट विंडोज किया, विंडोज के लिए बन जाएगा. iOS के लिए बनाना, iOS सिलेक्ट किया, iOS के लिए बन जाएगा. तो ना आपको बस ज्यादा कुछ काम नहीं करना है, बस एक ही बार ऐप को लिखना है और वो हर हर प्लेटफॉर्म पर चलना चलूंगा. सो दिस इज वॉट फ्लटर इज. सो एक कहावत है कि लाइक आपको ना ऊंची इमारत बनानी ना, तो आपको ना जो आपका फाउंडेशन होना चाहिए ना वो बहुत मजबूत होना चाहिए. तो फाउंडेशन होता है, जो बेस होता है, जो पिलर्स होते हैं ना, वो बहुत मजबूत होना चाहिए. सिमिलरली फ्लटर ऑल्सो हैज लाइक बिल्ट ऑन सम फाउंडेशनल पिलर्स, विच इज बीइंग प्रोडक्टिव, बीइंग ब्यूटीफुल, बीइंग ओपन एंड बीइंग पोर्टेबल. सो लाइक हम ना एक एक करके हर एक चीज को देखेंगे कि भाई इसका मतलब क्या क्या होता है. सो लेट्स से फास्ट. सो हमारा जो एप्लीकेशन होना चाहिए ना वो फास्ट होना चाहिए. लाइक स्लो ऐप किसको भी पसंद नहीं है. तो लाइक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ. आप ना डीमार्ट में गए और आपको ना पेमेंट करना है, आपके पास ना कैश है ना कार्ड है, आपको पेमेंट करने के लिए ऑनलाइन पेमेंट यूज करना पड़ेगा. तो आपने अपना फोन निकाला, आपने गूगल पे के आइकन को दबाया. तो गूगल पे का आइकन दबाने के बाद ना गूगल पे को लोड होने को, मतलब ओपन होने को ही भाई उसको दो मिनट लग रहा है. तो आप कितना फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, लाइक भाई ओपन ही नहीं हो रहा है, क्या करूँ, ऐसा क्या करूँ. आपके पीछे 10 लोग है वो आपको भाई बोल रहे भाई जल्दी कर, फटाफट कर, नहीं आता का यूज करने को. सो यू वुड बी लाइक वेरी एम्बैरस्ड, है ना. अब गूगल पे को वही पे अनइंस्टॉल कर दोगे और भाई आप दूसरा ऐप यूज करोगे, लाइक फोन पे यूज करोगे, आप पेटीएम यूज कर लोगे. सो लाइक आप बोलेंगे भाई किधर किधर भेज देते होगे, मैं कभी जीपे यूज नहीं कर रहा हूँ. सो लाइक फ्लटर इज एम्फसाइजिंग ऑन परफॉर्मेंस, लाइक फ्लटर इज एम्फसाइजिंग ऑन द पिलर, फर्स्ट पिलर दैट इज बीइंग फास्ट. लाइक आप जो भी ऐप फ्लटर से बनाओगे ना वो सो श्योर रहोगे कि भाई वो फास्ट है, चाहे वो आप एक लो एंड फोन में भी यूज कर रहे हो और चाहे आप एक कोई दूसरे फोन में भी हाई एंड फोन में भी यूज कर रहे हो, आपका एप्लीकेशन जो है वो फास्ट ही रहेगा अगर फ्लटर से बना रहे हो तो. ऐसा क्यों होता है, क्योंकि फ्लटर ना एक ना रेंडरिंग इंजन है. फ्लटर ने खुद का अपना रेंडरिंग इंजन बनाया जिसको बोलते हैं स्किया. वो ना उसी की वजह से ना आपके जो भी एप्स है ना वो 60 FPS पे कोई भी प्लेटफॉर्म हो कॉन्स्टेंट 60 FPS पे चलता है. सो लाइक दिस इज द एडवांटेज ऑफ यूजिंग फ्लटर. आप कोई भी मल्टी प्लेटफॉर्म टूल यूज कर लो, वो लाइक सब वेब ऐप ही होते हैं. तो फ्लटर अपना खुद का रेंडरिंग इंजन यूज करता है जिसकी वजह से आपके एप्स ना कॉन्स्टेंट 60 FPS पे चलते हैं, ठीक है. एंड देन लेट्स मूव टू द सेकेंड पिलर, दिस इज विच इज प्रोडक्टिव. तो लाइक आप सोच लो कि भाई आप ना ऑनलाइन एग्जाम दे रहे हो, तो ऑनलाइन एग्जाम के टाइम पे ना गूगल फॉर्म पे एग्जाम देते ना हम, हमने सब ने दिया है गूगल फॉर्म पे. तो आपको ना कुछ क्वेश्चन के आंसर नहीं आए तो आप आपके दिमाग में कुछ आइडिया है कि भाई ठीक है मैं गूगल पे सर्च कर लेता हूँ. से हम करते तो नहीं है, हम सबको पता है कि हम ऐसी बेईमानी नहीं करते, बट समझ लो भाई कहीं से आइडिया आएगा कि भाई कर लेते. तो आपने जैसा ही न्यू टैब खोला ना तो आपका जो गूगल फॉर्म का टैब है ना वो क्लोज हो गया. मतलब भाई आप कुछ सर्च करने के लिए गए, दूसरे काम करने के लिए गए, आपका पिछले वाला काम ही क्लोज हो गया, पिछले वाली पूरी मेहनत चली गई. तो आपको ना ऊपर वापिस से करना पड़ेगा. तो ये ना इसे क्या बोलते हैं, लाइक मल्टीटास्किंग नहीं हो पा रही, मतलब एक टाइम पे एक ही काम हो पा रहा है. तो फ्लटर ने इसके लिए ना एक फीचर बनाया जिसे कहते हैं हॉट रिलोड. लाइक आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि ना उसको ना बस एक जो क्लिक डॉट टैप है ना उसको बस ये वर्ड को ना ये करना है, चेंज करना है, क्लिक को टैप करना है. तो उसने क्या किया, कोड में बस क्लिक को टैप किया और सेव किया. जैसे ही सेव किया वैसे ही उसका जो भी था ना डिवाइस में रन हो रहा था, उधर के उधर जस्ट मिली सेकेंड्स के अंदर ना उसका पूरा चेंजेस दिख गया. जबकि दूसरे टेक्नोलॉजी में जाओगे ना आप तो आपको ना उस कोड को वापस से पूरा कंपाइल करना पड़ता है कि ना वो कंपाइल करने में लाइक एंड्रॉइड अगर किसने किया होगा ना तो ग्रेडल बिल्ड रनिंग भाई सर पक जाते हैं ग्रेडल बिल्ड रनिंग देख देख के. लाइक अगर आपके पास हाई एंड पीसी नहीं है तो आप भाई रुकते ही रह जाओगे भाई, कभी कभी फिनिश होगा कभी फिनिश होगा, ऐसा रहेगा आपका, लाइक आप बहुत फ्रस्ट्रेट हो जाओगे. तो इसी चीज को अवॉइड करने के लिए ना फ्लटर ने ये प्रोडक्टिविटी का बहुत ही अच्छा फीचर लाया जिसे कहते हैं हॉट रिलोड. आप बस कोड लिखो, सेव करो, तो इंस्टेंटली आपके डिवाइस में दिख जाएगा. दिस इज वन ऑफ द पिलर ऑफ फ्लटर. एंड देन नेक्स्ट नेक्स्ट इज बीइंग ब्यूटीफुल. लाइक एक कहते हैं ना कि जो दिखता है वो बिकता है.
तो वैसा ही लाइक आपके सामने मैं दो कॉफी रख दूँ, ये दोनों एक ही कॉफी है, दोनों दूध से बनी, दोनों कॉफी बीन से बनी है, दोनों का टेस्ट भी सेम है, लेकिन दोनों दिखने में अलग है और दोनों की प्राइसेस भी अलग है। जो लेफ्ट वाली है वो 10 रुपये में आती है, जो राइट वाली है वो 10 डॉलर में आती है। क्यों? क्योंकि भाई दोनों का प्रेजेंटेशन, दोनों दिखने में बहुत अलग है। तो जैसे ही जो दिखता है वो बिकता है, जो सही दिखता है ना वही बिकता है, उनका प्राइस भी अच्छा होता है। सेम गोज फॉर योर एप्लीकेशन। लाइक अगर आपका एप्लीकेशन ना दिखने में बिल्कुल बदसूरत है, मतलब बहुत ही गंदा है भाई, खाली लैग होता है और सही से बटन उप लेफ्ट की जगह राइट में, राइट की जगह नीचे, ऐसा ऐसा है, तो ना भाई यूजर पंगा आएगा, भाई ये कैसा ऐप है भाई, दिखने में भी गंदा है, भले ही वो सबसे काम वाला ऐप हो लेकिन दिखने में गंदा है ना, तो भाई यूजर वापस उस पर कभी जाएगा ही नहीं। एक बार खोला, यूज किया, भाई कितना गंदा ऐप है, उसको सीधा अनइंस्टॉल कर देगा, आपका रिटेंशन रेटेन रहेगा, मतलब एक बार इंस्टॉल का बस आपका इंस्टॉल बढ़ जाएंगे, इंस्टॉल के अलावा और कुछ बढ़ेंगे नहीं, आपके यूजर कम ही होते जाएंगे। तो इसीलिए ना एप्लीकेशन डेवलपमेंट में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, वो है यूआई, यूजर इंटरफेस, और दूसरा होता है यूजर एक्सपीरियंस। सो फ्लटर ना आपके, आप कौन सा पे यूआई दे दो भाई फ्लटर डेवलपर को, मतलब मैं एज अ टेक डिजाइनर हूँ तो मैंने बहुत सारे यूआई डिजाइन किया। सो डिजाइनिंग ना बहुत ये है, क्रिएटिव फील्ड है, तो डिजाइनर कुछ भी डिजाइन बना देते हैं और लोग उसको पसंद भी करते हैं, लेकिन डेवलपर्स लोग के लिए ना वो क्या बोलते हैं, त्रास रहता है ये भाई इसको मैं कैसे इम्प्लीमेंट करूँ। तो फ्लटर ना बहुत ही ये है, फ्लटर सॉरी, तो फ्लटर में ये बहुत ही अच्छा फीचर है कि भाई कैसा भी डिजाइन दे दो आप इजीली बना लोगे, चाहे एनिमेशन हो या कुछ भी हो, आप इजीली उस ऐप में डाल सकते हो। इसे लाइक ब्यूटी ऑफ फ्लटर दैट इट इज दैट यू कैन क्रिएट ब्यूटीफुल यूआई विद फ्लटर, प्लस ब्यूटीफुल यूआई आल्सो अ ब्यूटीफुल ग्रेट यूजर एक्सपीरियंस। नाउ वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट व्हिच इज ओपन। लेट मी ड्रिंक सम वाटर। सो लाइक ऐसा इंडियन मेंटेलिटी होती है ना कि भाई फ्री की चीजें तो मैं आ रहा हूँ, अगर पेड है तो लाइक आई एम आउट। सो ऐसा ही चीज होती है, अगर फ्री है तो भाई मैं इन हूँ, अगर पेड है चाहे 1 रुपये भी हो तो भाई मैं आउट हूँ, ऐसा सीन होता है। तो इसीलिए ये फ्लटर जो है ये फ्री है। सो लाइक क्या बोलते हैं कि भाई सबको भाई फ्री का खाना बहुत पसंद है, लाइक अगर शादी रही तो सब आप जाते ही है, जाते हैं कि नहीं भाई फ्री का खाना जाने के लिए। हाँ ट्रीट, लाइक आप देख सकते हैं कि भाई फ्री फ्री की चीज़ें के लिए भाई लोग कुछ भी कर सकते हैं, अपने प्रोफेसर की लड़की के शादी में जा सकते हैं भाई, तो फ्री के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ऐसा सीन होता है। ओके सो लाइक फ्लटर, फ्लटर इज ओपन एंड फ्लटर इज फ्री एंड फ्लटर इज ओपन सोर्स। सो फ्री का क्या मतलब होता है कि भाई फ्लटर आपको यूज करना है ना, आपको बिल्कुल भी पैसे पे करने की जरूरत नहीं है, आपको बस यूज करना है, आप जाओगे गूगल पे से डाउनलोड करोगे, आप यूज कर लोगे, अपना एप्लीकेशन बना लोगे, और आप एप्लीकेशन से ना अपना पैसा कमा सकते हो, आपको ना अपनी तरफ से एक पैसा देने की जरूरत नहीं पड़ेगी फ्लटर यूज करने के लिए। एंड देन जो कि चीज होती है ओपन सोर्स, ओपन सोर्स का मतलब ये होता है ना आपका जो फ्लटर ऐप है ना, वो जो फ्लटर का जो भी कोड है ना वो सबको पता है, पूरी कम्युनिटी को पता है कि भाई फ्लटर कैसे काम करता है, फ्लटर कैसे बना है, ये सब। ओपन सोर्स का मतलब ये होता है कि जो कोड है ना फ्लटर का वो सबको पता है। सो भाई जो डेवलपर्स है ना वो इसमें कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, जैसे कि भाई मेरे को कुछ फीचर डालना है, मैं फ्लटर में फीचर डाल सकता हूँ, जिसके वजह से ना डेवलपर कम्युनिटी में ना फ्लटर बहुत ही लाइक फेमस हुआ है ना। और दिस इज लाइक वन ऑफ द मेन पिलर ऑफ फ्लटर, एंड नेक्स्ट पिलर इज बीइंग पोर्टेबल। तो भाई पहले ही हमने बता दिए थे कि भाई आप मैं चेक करता हूँ कि भाई कौन कौन ध्यान दे रहा है कि नहीं, हाँ कि आप कौन से प्लेटफॉर्म के ऐप बना सकते हो फ्लटर से, जस्ट फटाफट लिख दो। वेब, आईओएस, एंड्रॉइड, मैक, वेब, एमबीडीएस, हाइब्रिड, एंड्रॉइड, आईओएस, लिनक्स, विंडोज, मैकओएस, उबंटू। हमजा सेड लाइक ऑल इम्पोर्टेंट वंस। ठीक है भाई, समझ गया, मैं समझ गया आपका, बहुत ध्यान है।
पोर्टेबल का यही मतलब है कि भाई ना आप ना एक ही ऐप को सब प्लेटफॉर्म पे रन कर सकते हो, यही सिंपल चीज़ है पोर्टेबल का। आपको बस एक बार कोड लिखना है और आपका ऐप हर जगह चल जाएगा। तो इसी पिलर्स की वजह से ना आज ना 20,000 ना होता है भाई 200,000 होता है ना, ये 200,000 फ्लटर ऐप है जो डिप्लॉयड है ना। तो लाइक जिसमें बिग बिग जाइंट है हम पहले ही देख चुके थे, टोयोटा है, उबंटू है, BMW है, ईबे है, अलीबाबा है ना। तो इतने बड़ी बड़ी कंपनीज फ्लटर यूज कर रही है अपने एप्लीकेशन बनाने को। इसी के साथ साथ भी ना माइक्रोसॉफ्ट है, स्क्वायर है, कैनोनिकल है, ये सब भी ना फ्लटर के अंदर, जो फ्लटर का इकोसिस्टम है ना उसके अंदर भी सपोर्ट कर रही है और काम कर रही है। और इसी के साथ साथ जो गूगल जिसने खुद ने फ्लटर बनाया है, सो जितने भी आप ऐप देख सकते हैं ना ये सब जितने भी गूगल के अंदर के जो ऐप है ना ये सब फ्लटर से बने। सो आपने इसमें से कौन से ऐप यूज किया है? लेट्स सी, स्टेडिया। ओके, स्टेडिया यूज किया है। गूगल पे तो भाई सबने यूज किया ही होगा, गूगल एड्स, मोहम्मद रजा, वेरी गुड, गूगल एड्स, जीपे, पूरी फैमिली ही भाई जीपे यूज करती है, गूगल एड्स है, गूगल ब्लॉगर है। तो आपको पता है कि एप्लीकेशन कैसे है भाई, जो अपने नॉर्मल एप्लीकेशन होते हैं जो कि एंड्रॉयड से बनते हैं या जावास्क्रिप्ट वगैरह से बनते हैं। तो हमने देखा है कि भाई दोनों की परफॉर्मेंस एकदम सेम है, दोनों की यूआई एकदम सेम है, कोई डिफरेंस ही नहीं है। लेकिन फ्लटर क्या कर सकता है कि फ्लटर एक ही ऐप को आप अलग अलग प्लेटफॉर्म पर डाल सकते हो। आपको बस एक ही ऐप बनाना है, आपको अलग अलग ऐप बनाने की जरूरत नहीं है। दिस इज लाइक अ वेरी मेन फीचर ऑफ फ्लटर। तो नाउ लेट्स मूव टू व्हाट वी आर गोइंग टू डू इन दिस फ्लटर फेस्टिवल। सो ये जो फ्लटर फेस्टिवल है ना इसमें हम बस बहुत सारे इवेंट लेंगे फ्लटर के ऊपर, नॉट ओनली फ्लटर के ऊपर बट जो गूगल के डोमिनेंट टेक्नोलॉजी है जैसे लाइक फायर बेस एंड गूगल क्लाउड, हम उसके ऊपर भी सेशन लेंगे। लाइक हम एट द एंड में मैं आपको बताऊंगा कि हमारा टाइमलाइन और गोल क्या है इसके साथ। सो अभी हम देखते हैं कि भाई ये फायर बेस क्या चीज है। सो एनी वन हैव लाइक लिसन व्हाट एनी वन हैव यूज्ड फायर बेस, आपको पता है क्या फायर बेस क्या होता है? यस, सो व्हाट इज फायर बेस? डेटाबेस टेक्नोलॉजी, ऑटोमेटिकली बैकएंड क्रिएशन, क्लाउड सर्विस, बैकएंड एज अ सर्विस। सो भाई इतने बड़े बड़े टर्म भाई, डेटाबेस टेक्नोलॉजी। लाइक कुछ कुछ है लोग भाई फर्स्ट ईयर के जिनको पता ही नहीं कि भाई फायरबेस क्या होता है। तो मैं भाई उनके लिए एक बड़े सिंपल चीज़ बता देता हूँ ना। आपका जो सॉफ्टवेयर होता है ना उसके दो पार्ट होते हैं, एक फ्रंट एंड और एक बैक एंड। जो फ्रंट एंड है वो फ्लटर है, एफ फॉर फ्रंट एंड, एफ फॉर फ्लटर। फ्रंट एंड मतलब जो आपका मोबाइल के अंदर यूआई होता है, जो आपको दिखता है सामने के भाई ये ऐप है, इसके अंदर स्क्रॉल कर रहे हैं, ये कॉन्टैक्ट है, कॉन्टैक्ट में क्लिक कर रहे, सब दिख रहा है, नंबर दिख रहा है, सब ना हमारा फ्रंट एंड होता है। और बैक एंड क्या होता है? बैक एंड जो पीछे की चीज़ है जो हमको दिखती तो नहीं है और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। जैसे एग्जाम्पल ऑफ गूगल, आप चले गए स्कैन करने, पेमेंट करने के लिए, आपने स्कैन किया तो स्कैन करने के बाद ना आपको सामने वाले की डिटेल्स आ जाती है कि भाई कौन है वो, सामने वाले का नाम क्या है। डिटेल कहाँ से आती है? ये डिटेल ना बैक एंड से आती है। तो बैक एंड लाइक से स्टोरेज भी है, बैक एंड जो है प्रोसेसिंग भी करता है, बैक एंड बहुत सारी चीजें करता है, लाइक ऑथेंटिकेशन भी करता है। लाइक आप जी पे खोलोगे तो आपको सबसे पहले लॉग इन करना होता है। आप लॉग इन किससे करते हो? अपने गूगल आईडी से करते हो। आपने जैसे गूगल आईडी से लॉग इन किया ना, आपके जी पे के अंदर आपकी फोटो आ जाती है, आपकी डिटेल्स आ जाती है। तो ये जो चीज होती है ना ये इसे कहते हैं हम ऑथेंटिकेशन। तो ये ऑथेंटिकेशन जो होता है ना ये बैक एंड से ही होता है। तो बैक एंड इज लाइक इम्पोर्टेंट थिंग। लाइक हमें पहले बताया 50% फ्रंट 50% बैक एंड। सो आपको ऐप बनाना है, आपने फ्लटर से फ्रंट एंड तो बना लिया लेकिन अभी आपको बैक एंड भी बनाना है। तो बैक एंड कैसे बनाओ? लाइक आपको कुछ कुछ पता है कि भाई बैक एंड की कौन से टेक्नोलॉजीज होती है? सो कैन एनी वन नेम सम बैक एंड टेक्नोलॉजीज? SQL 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 इज नॉट अ बैक एंड टेक्नोलॉजी। ऑल प्रोग्रामिंग SQL इज लाइक डेटाबेस। डेटाबेस Node.js, yeah. You have Django, PHP, Flask, Python. ठीक है, कुछ कुछ लोगों को ही पता है, ज्यादा लोग आई थिंक पता नहीं, एक ने किसने SQL बोला।
एसक्यूएल जो बैकएंड नहीं है, एसक्यूएल सिर्फ डेटाबेस है। सो ये एक हमजा ने बताया, मतलब जो क्या हमजा ने क्या बताया था, सो ही सेड जो दिखता है वो होता नहीं, जो होता है वो दिखता है। हाँ बैकएंड ना, हाँ गोलैंग भी है। बैकएंड हमारा बहुत ही मेन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है, लेकिन ना जब हम ऐप बना रहे ना तो लाइक ऐप हम फ्लटर में बना रहे और बैकएंड हमारे लिए, बैकएंड के लिए ना हम फ्लटर यूज नहीं कर सकते क्योंकि फ्लटर सिर्फ फ्रंट एंड के लिए। तो हम बैकएंड के लिए क्या यूज करें, लाइक हमको फिर से न्यू टेक्नोलॉजी लर्न करनी पड़ेगी, फिर से कोई लैंग्वेज लर्न करनी पड़ेगी, लाइक फिर से लाइक सरदर चालू हो जाएगा कि भाई क्या है, सिंटैक्स में गड़बड़ हो रहा है, इसमें गड़बड़ हो रहा है। तो ना इसके लिए ना गूगल ने ना एक टेक्नोलॉजी लाया, गूगल की यही टेक्नोलॉजी है कि ना आप ना पैकेट बना सकते हो विदाउट एनी कोड। तो इसी का नाम है फायरबेस। सो लाइक फायरबेस का डेफिनेशन पढ़ेंगे ना, फायरबेस इज अ बैकएंड एज अ सर्विस। फायरबेस बैकएंड है लेकिन आपको कुछ करना नहीं है उसके अंदर, बैकएंड की सर्विस प्रोवाइड करता है फायरबेस। मतलब आपको ना बस अपने ऐप को फायरबेस को बस कनेक्ट करना है, बस आपको बैकएंड का कोड लिखने की बिल्कुल जरूरत नहीं। अगर किसी ने बैकएंड खुद से कभी क्रिएट होगा ना, तो क्रिएट किया होगा ना, तो आपको पता है कि भाई कितना सारा कोड लिखना पड़ता है, चाहे वो भाई सिंपल लॉगिन ही हो, चाहे डेटाबेस कनेक्टिविटी हो, ऑथराइजेशन हो। तो आपको ना उसके लिए बहुत सारा कोड लिखना पड़ता है। लाइक आफ्ताब तो भाई रो रहा है, ठीक भाई बहुत सारा कोड लिखना पड़ता है बैकएंड में। हाँ तो लाइक बैकएंड बनाना अच्छी बात है, लेकिन ना आपको ना फिर से अलग टेक्नोलॉजी लर्न करनी पड़ेगी। सो इसीलिए फायरबेस आया कि फायरबेस के लिए आपको कुछ लर्न करने की जरूरत नहीं है, आपको बस हल्का सा फायरबेस सीखना है, समझना है कि कैसे चलता है, आपको बस वो कनेक्ट करना है, बिल्कुल कोड लिखने की जरूरत नहीं रहती फायरबेस में। कनेक्ट किया आपने, बस कनेक्ट कर दिया तो आपका बैकएंड रेडी है बिना किसी कोड के, लाइक इट इज एज इजी एज दैट। सो फायरबेस जो है ये क्या बोलती, बहुत सारे फीचर्स प्रोवाइड करता है। सो लाइक हम अभी फीचर्स के अंदर अंदर एकदम नहीं जाएंगे, जस्ट आप पढ़ लो भाई, आपको समझा दो, समझा नहीं समझा तो मैं आपको बाद में समझा लूंगा, क्योंकि हम फ्यूचर में इसी के ऊपर सेशन लेंगे और अभी समझाने का मतलब नहीं क्योंकि बहुत लोगों को नहीं समझेगा, इसलिए मैं ये सब चीज़ें ना बाद में एक्सप्लेन कर लूँगा। तो एक सिंपल बता देता हूँ, एक चीज़ होती है थर्ड पार्टी इंटीग्रेशन। जैसे कि आप कोई भी वेबसाइट पे जाओगे ना, गेम पकड़ लो, गेम के अंदर ऑप्शन होता है लॉग इन विद फेसबुक, लॉग इन विद ट्विटर, लॉग इन विद गूगल। तो आप जैसे लॉग इन विद फेसबुक करोगे ना, तो आपके जितने भी फेसबुक फ्रेंड है ना, वो सब आपके गेम में जो है ना, वो सब आपको दिख जाएंगे। तो ये क्या होता है ना, ऐसा थर्ड पार्टी इंटीग्रेशन होता है। सो ये आप अगर ना खुद के बैकएंड से करने जाओगे ना, तो आपको बहुत कोड लिखना पड़ेगा, लेकिन ये फायरबेस बस एक क्लिक में आपको बस एनेबल करना है भाई, लॉग इन विद फेसबुक एनेबल करना है, आपने क्लिक किया, एनेबल हो गया, बस आप उसे यूज कर सकते हो, इतना सिंपल है। तो लाइक एक है फ्लटर और एक है फायरबेस, ये दो अगर चीजें आपको आ गई ना, तो आप भाई कौन सा भी एप्लीकेशन बना सकते हो। 50-50% UI is Flutter, 50% backend is Firebase, आपका 100% app complete। So ये सब था हमारा, जितने भी टेक्निकल टर्म्स थे सब भाई खत्म हो चुके हैं। अभी आप स्ट्रेस फ्री हो सकते हो, आपको कोई और न्यू टेक्निकल टर्म सीखने की बात, मतलब कोई और नई टेक्निकल चीज बताने नहीं वाला, बस मैं आपको बस एक टाइमलाइन बताऊंगा कि हम इस इवेंट में पूरे फ्लटर फेस्टिवल में क्या करेंगे आगे। तो आज है हमारा इंट्रो सेशन, तो आपको ग्रीन मार्क दिख रहा है ना, सो आज हमें अपने इंट्रोडक्टरी सेशन पे, सो अभी वो ऑलमोस्ट खत्म ही होने पे आ गया, लाइक वी हैव टू ऑलमोस्ट लाइक 30 मिनट्स आई थिंक। सो 30 मिनट्स के अंदर फटाफट से हमने रैप अप कर लिया, एंड देन हमारे इसके बाद ना नेक्स्ट सेशन है, वो है फ्लटर सेटअप एंड इंस्टॉल। सो हमें तो पहले फ्लटर सीखना है कि भाई ऐप कैसे बनाते हैं, पहले UI बनाएंगे बाद में बैकएंड बनाएंगे। तो फ्लटर को सीखने से पहले फ्लटर को इंस्टॉल करना पड़ेगा, जो कि भाई एक टाइम के लिए होता है इंस्टॉल करना, लेकिन वो बहुत ही ये होता है क्या बोलते हैं, बहुत ही कंफ्यूजिंग होता है कुछ लोगों के लिए, लाइक यूट्यूब पे वीडियोस भी नहीं होते ना, तो इसीलिए बहुत ही कंफ्यूजिंग हो जाता है। सो लाइक मैं कल यही सेशन लूंगा फ्लटर इंस्टॉल का एंड फ्लटर सेटअप का। तो कल संडे है, कल सब तो फ्री रहेंगे, तो कल हम फटाफट से फ्लटर सेटअप इंस्टॉल कर लेंगे, और लाइक हमारा पूरा इंस्टॉल सेटअप का जो वन टाइम होता है वो एक ही बार में खत्म हो जाएगा, आपको फिर से जरूरत नहीं पड़ेगी भाई मगजमारी करने की, है ना। तो एंड देन उसके बाद हम जाएंगे डार्ट पे, डार्ट जो है वो लैंग्वेज है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, फ्लटर पूरे डार्ट पे बनी है, तो हमको जो भी कोड करना है वो एक ही डार्ट लैंग्वेज पे करना है। एंड देन बात इसी कि डार्ट लैंग्वेज ना ये जावा, सी और पाइथन, समझ लो ये तीनों का मिक्सचर है। तो भाई पाइथन क्या है, सबसे ईजी है, एंड जावा सी क्या है, फास्ट है। तो
दैट इज लाइक मिक्सचर ऑफ दिस थ्री, लाइक दैट फास्ट भी है साथ में बहुत ईजी है, लाइक आप सीखोगे ना किसको अगर लैंग्वेज कौन सी भी लैंग्वेज आती है ना वो भाई टाट उसके क्या बोलते हैं उंगलियों का खेल, लाइक नाखूनों का खेल है बस। एंड जिसको नहीं भी आती है कोई लैंग्वेज उसको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, ये बहुत ईजी लैंग्वेज है, आप इजीली समझ जाओगे, आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि भाई क्या क्या चल रहा है, क्या क्या कर रहे हैं हम। एंड देन उसके बाद हम जंप करेंगे कि भाई फ्लटर, फ्लटर से हम कैसे अपना ऐप बना सकते हैं। लाइक क्वेश्चन का मैं आंसर कर लूंगा सबका, तो मैं अभी बस एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि हमारा टाइमलाइन क्या है। सो अभी हम डार्ट सीख लिए, डार्ट के बाद अपना है फ्लटर, फ्लटर के साथ हम बहुत सारे अच्छे अच्छे ऐप बनाएंगे। एंड देन फ्लटर हो गया, ऐप बन गया, यूआई बन गया, तो हम उसको ना अपने बैकएंड के साथ कनेक्ट करेंगे, फायरवेज के साथ कनेक्ट करेंगे। सो ये है हमारा कंप्लीट टाइमलाइन फॉर दिस फ्लटर फेस्टिवल। लाइक आई थिंक सो आप सब रेडी है भाई इस टाइमलाइन के लिए? और कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपको पढ़ाने में। यस रेडी रेडी यस सर रेडी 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 यस। तो आई थिंक सो आपको सब समझ में तो आ जाएगा कि भाई फ्लटर क्या है, आपको सब समझ गया कि फ्लटर क्यों यूज करते हैं, कैसे क्या क्या उसके एडवांटेजेस है, क्या क्या उसके फाउंडेशनल पिलर्स है, फायरबेस क्या है, मतलब आपको बेसिक आइडिया तो हो गया है। हम अगले आगे के सेशन में सब पूरा अच्छे से बता देंगे और आप सब आराम से सीख जाएंगे, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, फ्लटर बहुत ईजी है। मैं खुद ने फ्लटर किया हो एंड मैं बता देता हूँ कि भाई कुछ आप सब लोग कर ही लेंगे ऐसे। तो ये था हमारा टाइमलाइन, अभी बात करते हैं बेनिफिट। बेनिफिट क्या होगा कि भाई मैं इवेंट में बैठ रहा हूँ, मेरा क्या बेनिफिट है, आप यही सोच रहे होंगे ना। तो पहली बात आप फ्लटर सीख लेंगे, दूसरी बात आप फायरबेस सीख लेंगे। तो लाइक आपने ये सीख लेना तो आपका लाइक समझ लोगे भाई फुल स्टैक हो गया, ऐप भी बना लेते, वेबसाइट भी बना लेते, बैकएंड भी कर लेते, तो आपका पूरा फुल स्टैक का काम हो गया। आपके हाथ में एक प्रोजेक्ट होगा, वो प्रोजेक्ट आप रिज्यूमे में लगा के किधर भी घूम सकते हैं, बिंदास उठ के जाने का कंपनी के पास, मैंने ये प्रोजेक्ट किया, आपका काम प्रोजेक्ट देखेगा वो ठीक है भाई बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, यू आर सिलेक्टेड, कितना पैकेज लोगे, ऐसा ऐसा सीन होगा आपके साथ। एंड देन ऑल्सो आफ्टर द कम्प्लीशन ऑफ इवेंट यू विल बी गेटिंग अ सर्टिफिकेट। सो सर्टिफिकेट का ना कुछ क्राइटेरिया होगा जो आपको फ्यूचर सेशन में पता चलेगा। सो आपको बस सेशन को अटेंड करना है और कुछ क्राइटेरिया है बस उसको फॉलो करना है, लाइक हर एक सेशन अटेंड करना मस्ट से फिर लाइक 1.5 लाख लेगा। ओके ठीक है चलेगा, एक दिन का या एक महीने का? ओके अटेंडेंस भाई हम अटेंडेंस नहीं लेते, हम आरएसवीपी लेते जो कि सेशन के पहले होता है, आपको वो करना चाहिए था, आपने वो कर लिया है तो आपका टेंशन खत्म हो गया। मैं 3 बार मैसेज डाल दिया था भाई आरएसवीपी करो, जिसने कर लिया उसका अटेंडेंस काउंट होता है, और आज की अटेंडेंस नहीं भी काउंट हुई तो ठीक है चला लेंगे आप, लेकिन नेक्स्ट सेशन से कि अटेंडेंस जो है ना वो कंपलसरी है, ऐसी बात है। तो ये हमारी बेनिफिट्स हो गई। सो अभी बात है डाउट, अगर कुछ आपको डाउट है तो आप बता सकते हैं। Flutter plus Firebase और Java plus Kotlin, which is the best for app development? अगर आपको ऐप डेवलपमेंट करना है तो फ्लटर फायरबेस इज अ वेरी गुड चॉइस। जावा और कॉटलिन क्या, जावा और कॉटलिन दोनों भाई एक ही लैंग्वेज है, जावा जावा और कॉटलिन दोनों भाई क्या बोलते हैं एक रिप्लेसेबल लैंग्वेज है। पहले एंड्रॉयड आप जावा से करते थे, अभी आप एंड्रॉयड कॉटलिन से करते हैं, तो भाई आप दोनों ही चीज़ें एकदम सही है। लेकिन फ्लटर का एडवांटेज ये है, फ्लटर और फायरबेस का इंटीग्रेशन है ना बहुत सही है, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। उसने बहुत सारे क्या बोलते हैं ऐसे फंक्शनल बना के रखे कि भाई आपको ज़्यादा कोड लिखने की ज़रूरत नहीं, आप बस उसे कनेक्ट कर लीजिए खत्म, आपका ऐप एकदम फटाफट काम करने लग जाएगा, ऐसा सीन है। Then what will be the next question? Firebase is database like SQLite? No, Firebase is a complete backend. Firebase पूरा एक backend solution है, आपको आके और पता चलेगा पूछा। And does Firebase provide cloud storage for database? Yes. Flutter Firebase is best as I experience. Yeah, run it is very best. Timeline क्या है Flutter सीखने के लिए? मैं अभी बता रहा हूँ timeline. Intro हो गया, हम setup install करेंगे, फिर हम start सीखेंगे, फिर उसके बाद हम फ्लटर सीखेंगे, फिर फ्लटर फायरबेस को कनेक्ट करेंगे, खत्म, आपका एक पूरा ऐप कंप्लीट ऐप बन जाएगा। जावा एक्सटेंशन और कॉटलिन नहीं समझ में आया शशांक, ये एवरेज एलपीए क्या होता है फ्लटर डेवलपर का फ्रेशर? एवरेज एलपीए है मैंने देखा था, आई थिंक इट वाज 8 फ्रेशर के लिए,
सेवन सिक्स या एट ऐसा कुछ तो था. आई एम ऑलरेडी वेल वर्स विद फ्लटर, सो कैन आई नो अ बिट मोर अबाउट द डेप्थ ऑफ दिस फेस्टिवल. सी वी आर ओनली टारगेटिंग मेनली फॉर द फ्रेशर्स, वी आर नॉट गोइंग डीप इनटू द फ्लटर. हम एकदम भी डीप नहीं जाने वाले, लाइक एनिमेशन नहीं कराने वाले. हम बेसिक जो यू आई कैसे अपना लेआउट कर सकते हैं, देन आप फायर बेस से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, ये चीज हम सिखाएंगे. वरुण दत्त. एंड देन कौन सी लैंग्वेज ज्यादा यूज होती है इंडस्ट्री में? आप इंडस्ट्री में भाई सभी लैंग्वेज सबसे ज्यादा यूज होती है, ऐसी कोई एक लैंग्वेज नहीं जो ज्यादा यूज होती है. आपका जो काम है आप उस काम से वो लैंग्वेज, मतलब अगर आपको बैकएंड करना है तो आप बैकएंड की लैंग्वेज यूज करते हैं, आपको फ्रंट एंड करना है आप फ्रंट एंड की लैंग्वेज यूज करते हैं. फ्लटर एक ऐसा है कि भाई वो बैकएंड मतलब फ्रंट एंड, हाँ आप कौन सा भी प्लेटफॉर्म पे फ्रंट एंड बना सकते हो फ्लटर से. तो आजकल फ्लटर बहुत ही बूम है. मैं खुद भाई बहुत सारे प्रोजेक्ट बने हूँ फ्लटर से, एंड मैं इंटर्नशिप भी किया हूँ. मतलब जो कंपनी है, कंपनी का रिक्वायरमेंट ही फ्लटर पे था. मतलब उनको एंड्रॉयड ऐप ही चाहिए था, लेकिन फिर भी वो उन्होंने बोले तू एंड्रॉयड मत कर, तू फ्लटर से एंड्रॉयड ऐप बना. मतलब इतना बूम है फ्लटर का. एक्सटेंड वर्जन आता हुआ कोटलिन फॉर डेवलपमेंट. यस. टाइमिंग ऑफ सेशन, सो टाइमिंग ना हमारा इवनिंग में होगा. जैसे आज समझ लो 3 के बाद था, सो फ्यूचर में अगर मैं कभी 3 के टाइम पे नहीं रहा तो मैं 5 to 6 या 5 to 7 भी ले सकता हूँ. टाइमिंग जो है वो हमारा हर हर सेशन वीकेंड पे ही होगा, सैटरडे संडे, और कुछ छुट्टी रहेगी तब भी होगा. गूगल पे जो है फ्लटर से बना है ना, तो गूगल पे आप खोलोगे ना तो गूगल पे ना आपको बहुत सारी चीजें दिखते हैं. आपको अपने कॉन्टेक्ट दिखते हैं ना, मतलब आपने जिसको पे किया उसके कॉन्टेक्ट दिखते हैं, उसके इमेजेस दिखते हैं, आपको कुछ बटन्स दिखते हैं. तो जो आपको सामने जो दिख रहा है ना वो फ्रंट एंड होता है. आपको जो इमेज दिख रहा है, जो टेक्स्ट दिख रहा है, वो फ्रंट एंड होता है. लेकिन आप जब भी किसी को पेमेंट करते हो, आप क्यूआर कोड आपने स्कैन किया, क्यूआर कोड स्कैन करने के बाद ना वो बैकएंड पे जाता है, किधर सर्वर पे जाता है. सर्वर से सामने वाले का डेटा लाता है, फिर आप जैसे ही अमाउंट टाइप करोगे अपना 1000 rupees, तो वो फिर बैकएंड ऑफिस जाता है, बैंक के सर्वर से कनेक्ट करता है. बैंक को बोलता है 1000 का ट्रांजेक्शन करना है यहाँ से यहाँ. तो वो सब काम जो है पीछे का काम वो सब बैकएंड करता है. थैंक यू सर. हाँ, Flutter Plus Firebase also used for web development. Yes, it can be used. बैकएंड का एग्जांपल बता दिया. How often will be the session? सेशन हमारे वीकेंड्स पे होंगे, सैटरडे संडे. एक मंडे टू फ्राइडे भाई पूरा कॉलेज होता है, एनर्जी होती नहीं है भाई कि मैं उठ के पढ़ा सकूँ, तो इसलिए हम सैटरडे संडे ही लेंगे. अपने शार्क टैंक में आया क्या? नहीं भाई, शार्क टैंक गरीब लोग हैं. व्हाट विल बी द टाइम ऑफ दिस सेशन? टाइमिंग हमारा इवनिंग में होगा, 3 के बाद से लेकर आई थिंक सो 7 तक. मतलब 4 घंटा नहीं तो 3 to 6 रहेगा, ये तो 5 to 7 रहेगा ऐसा. ओके, फ्रंट ने बता दिया डेली का सेम टाइम रहेगा. हाँ सर, मतलब सेम टाइम 4 LPA नहीं होता ना? पता नहीं, 4 LPA तो नहीं होता, ज़्यादा होता 4 LPA भाई हमारी. क्या बोलते हैं, हम स्पेसिफिक डोमेन में जा रहे हैं डेवलपमेंट की, तो भाई 4 LPA तो नहीं होती, उससे ज़्यादा ही होती है. टाइमिंग बता दिया. जावा डिक्लाइनिंग. हाँ भाई, जावा डिक्लाइन हो ही तो रहा है, पर फिर भी यूज़ होता है. जावा का यूज़ है, ऐसा नहीं कि यूज़ नहीं होता, यूज़ है. सर बैकेंगे, कैन यू रिकॉर्ड द वीडियोज? हाँ रिकॉर्ड कर देते हैं हम, फोन लेके बैठता हूँ मैं रिकॉर्डिंग के लिए. हाँ, सो कैन बी लाइक रिकॉर्डिंग इज ऑन द बैक. वही तो आपको दिख नहीं रहा है ना, रिकॉर्डिंग हो रही कि नहीं, आपको दिख रहा है क्या? नहीं हो रही, लेकिन रिकॉर्डिंग हो रही, इसका मतलब वही ये बैक एंड है, आपको दिखता नहीं है लेकिन होता है. फ्रंट एंड, हाँ फ्रंट एंड के लिए हम HTML CSS React Flutter यूज करते हैं, बैक एंड के लिए हर जाएंगे PHP Node Firebase. या विच टेक्नोलॉजी टू लर्न आफ्टर यू लर्न Flutter इफ यू वॉन्ट टू एक्सेल इन योर करियर डेवलपमेंट? ये आप पे डिपेंड करता है. आपको अगर क्या बोलते हैं डेवलपमेंट से घंटा लग गया तो आप टेस्टिंग में जा सकते हैं, आपको वहाँ से घंटा लग गया तो आप मशीन लर्निंग में जा सकते हैं. लाइक इट ओनली इट डिपेंड्स ऑन यू कि भाई आपको कौन सा डोमेन में जाना है. वेयर डू यू वर्क? भाई मैं काम नहीं करता, मैं पढ़ाई करता हूँ. मैं वर्क करता हूँ गूगल डेवलपर स्टूडेंट क्लब KTC में. सिंपल भाषा ऐसे ही. बट इंग्लिश ऐसा नहीं बोलते भाई, शशांक घर पर आके मारेंगे वो. डिक्शनरी अच्छे है, एक्सेल इस यूज फॉर डेवलपिंग. अच्छा, थर्ड ईयर में है, सही टाइम पास में. ठीक है, आई थिंक सो लाइक सबका
आपका डाउट खत्म हो गया, हाउ टू ज्वाइन योर टीम। टीम ज्वाइन, आप टीम तो ज्वाइन नहीं कर सकते, बट आप हमारे क्लब को ज्वाइन कर सकते हैं, जितने भी हमारे इवेंट हैं सब में आप आ सकते हैं। वी आर ओपन, रिकॉर्डिंग का प्रबंध हमने कर दिया है। हाँ, वेरी गुड। दिखता है लेकिन होता है, मतलब दिखता नहीं है लेकिन होता है ऐसा। एंड्रॉइड तो सी लैंग्वेज लिखा गया है, पॉसिबल है कि एंड्रॉइड को पाइथन में लिख सकते हैं? नो, नॉट पॉसिबल। यू कैन जॉइन डिस्कॉर्ड, यस फरहान, डिस्कॉर्ड लिंक तो डाल दो। दानियल भाई, बहुत अच्छी सेशन, अरे थैंक यू भाई, वेरी गुड भाई। नॉट पॉसिबल, सैम कास्कर, एंड्रॉइड को पाइथन में कैसे लिख, कहना क्या चाहते हो भाई आप? आपको एंड्रॉइड डेवलपमेंट करनी है ना, तो आपको कॉटलिन या जावा यूज करना पड़ता है। एंड्रॉइड में अगर आपको डेवलपमेंट करना है तो आप या तो कॉटलिन यूज करोगे तो जावा यूज करोगे। अगर आपको एंड्रॉइड बनाना है तो आप भाई फ्री हो, आपको जो लैंग्वेज यूज करना है उससे आप बना सकते हो। यू कैन हैव एंड्रॉइड ऐप की भी, बट इट्स नॉट सजेस्टेड। हाँ, ये ना अलग अलग चीज होती है। कीवी, कीवी ना ये पाइथन का है, ये एंड्रॉइड नहीं है। कीवी जो है ये पाइथन की लाइब्रेरी है जिससे आप यूआई बना सकते हैं। फ्लटर कैसा है यूआई बनाने के लिए, वैसा कीवी भी है। जैसे टीक इंटर पे होता है जिससे आप यूआई बनाते हो, फ्लटर के जरिए आप यूज कर सकते हो, लेकिन ना वो रिकमेंडेड नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। ओके, लिंक लिंक आ गई, बहुत सारी आ गई एक साथ। कान पकड़ने के दो तरह, अरे हाँ, या तो ऐसा या तो ऐसा। ऐसा पकड़ लो ना, सीधा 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 कर लो, इतना घूम फिर के क्यों कर रहे हो भाई। फायरबेस इज आल्सो यूजफुल, यस यू कैन यूज फ्लटर प्लस फायरबेस फॉर वेब डेवलपमेंट, यस। और कुछ डाउट है? आप ये कहते हैं मैं कौन से डिग्री में हो, विच ईयर में? भाई थर्ड ईयर में हूँ, कंप्यूटर इंजीनियरिंग, सीओ थर्ड। या सर, कैन वी लीव? यस सर, यू कैन। अगर आपको कोई भी डाउट है आप अभी पूछ ले, अगर आपको बाद में डाउट आता है तो आप ना ग्रुप पे पूछ सकते हैं। आई एम सीओ फर्स्ट ईयर, यस, वेलकम टू AIQTC। सिविल में देखा था मैंने तो। हाँ, मेरा हम शक्ल रहेगा भाई, बहुत हम शक्ल है मेरे। सीओ थर्ड ईयर, अरे भाई यार, कुंडली कुंडली है क्या? कुंडली हाथ लग गए क्या मेरी तुम्हारे पास? सब डिटेल है? अरे नहीं नहीं नहीं, अरे यूट्यूब पे भी है हमसा हमसा, ये गलत बात है, ये सब चीजें नहीं दिखते भाई। खत्म, सेशन खत्म कर दो भाई, खत्म करो। थैंक यू, थैंक यू। वाली स्लाइड पे जाओ भाई, यानी कि डाउट खत्म हो गए। खत्म खत्म खत्म, थैंक यू थैंक यू, धन्यवाद आपका, आप हमारे सेशन में जुड़े। थैंक यू थैंक यू, कोई भी डाउट है आप अभी पूछ सकते हो। या थैंक यू अश्नीर लाइट, अश्नीर का।